रावण हुआ क्रोधित। सबक सिखाऊंगा मैं राम को, करे न कोई मुझको बाधे। भूला मारिच मामा को उसने पूरा ही षड्यंत्र रचाया, अपने आगे पर्णकुटी को उन्हें बना स्वर्ण हिरण पठाया। देख वहाँ सोने का मृग, माँ सीता का मन डोल गया, मन ऐसा ललचाया मृग पर शून्य में सारा विवेक गया। श्री राम के समझाने पर एक बाल न पत्नी ने मानी, चल पड़े राम मारने मृग को, वहीं से बदली सारी कहानी। मायावी था वो मारिच, दौड़ाता रहा जंगल में राम को, और उनके स्वर में चिल्लाया, लक्ष्मण आओ बचाओ मुझको। करपति राम का क्रंदन घबराई, तब सीता माता बोली, लक्ष्मण चल जाओ, मेरा तुम्हें जी घबराता। लक्ष्मण बोले, मैं न जाऊंगा, भाई ने मुझे दिया है आदेश, आपको नहीं छोड़ना है अकेला।